ये वही जामिया दाल कुरान है जहाँ अरसा दराज 1.5 से 2 माह से मस्जिद के लिए मार्बल अल्लाह के किसी नेक बंदे ने भेज दिया है, लेकिन इसको मस्जिद में लगवाने के लिए ना तो मिस्त्री की उजरत हमारे पास मौजूद है, ना इसके लिए सीमेंट हमारे पास मौजूद है। लिहाजा आपसे दरख्वास्त है कि तशरीफ़ लाएँ, विज़िट करें और ख़ुद अपनी निगरानी में इस मार्बल को अल्लाह के घर में लगवाएँ। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।